चेक करें भाई, पर बारिश नहीं हुई जिसकी वजह से अब इसको निकाल नहीं पा रहे। ये छोटे हैं, ये देखें, चेक करें, ये देखें, ये भी ये चेक करें, अभी निकल रहे हैं। और वो ताज़ा है, और ये भी अभी निकल रहे हैं। अच्छा उसके साथ दीमक वो दीमक वाले अलग है, इस पे दीमक लगे हुए हैं। ये तो भाई अभी निकले, लेकिन जैसे बारिश होगी तब जाके जो ना ये अपने रिदम में आएंगे। ठीक है, ये देखो ये सारे